मैं इसकी तरफ से माफी मांगता हूँ। ये बहुत मेरे लिए माफी मत दूर से आ रही है, बहुत थक गई है। जेक, टोरुक माख्तो एक महान सेनापति है। हर नावी इसकी कहानी जानता है, पर हम मेटकाइना जंग नहीं चाहते। हम तुम्हारी जंग अपने दर तक नहीं आने देंगे। जंग मैं भी नहीं चाहता, बस अपने परिवार को सलामत देखना चाहता हूँ। हमने उत्तुरु की मांग की है।